तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आशा करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों आज हम किसी और टॉपिक पे बात करते हैं। जब आप एटीएम में दोस्तों क्या जाते हो, तो जब आप पैसे निकालते हो तो पैसे की आवाज़ आती है। क्या आपको पता है कि वो पैसे की आवाज़ होती है या नहीं? तो आइए दोस्तों हम बताते हैं। और उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। होता क्या है दोस्तों, एटीएम में नोट गिनने की जो आवाज़ होती है वो नोट की नहीं बल्कि एक स्पीकर की आवाज़ होती है। उसे एक स्पीकर द्वारा बनाया गया है जिससे आपको ये जानकारी हो और ये संतुष्टि हो जाए कि आपका पैसा आ रहा है। क्या ये फैक्ट आपको दोस्तों पता था? अगर पता था तो कमेंट कर ज़रूर बताएं। और प्लीज़ दोस्तों ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर एंड कमेंट करें। थैंक यू।